ये लिखो, हेडिंग लिखो पहले, थ्रू आउट अकाउंटिंग, थ्रूपुट अकाउंटिंग और थियरी ऑफ कंस्ट्रेंट, टीओसी, थियरी ऑफ कंस्ट्रेंट। मीनिंग ऑफ थ्रू आउट अकाउंटिंग, थ्रूपुट अकाउंटिंग और थियरी ऑफ कंस्ट्रेंट। ओके, इट इज एन अकाउंटिंग टर्म्स, it is an accounting terms which is used by a modern accountant, for the purpose of only rank for production. Just underline that only, okay? Only rank for production. Okay, अभी ये क्या होता है पहले एक बार पूरा रिवाइज कराता हूं आपको सीवीपी, जस्ट यू रिफर, इसका क्या यूज है, क्या टर्म्स है, वो सब आपको बताता हूं। पहले आप जरा रिफर करिए क्वेश्चन नंबर 30। तो नॉर्मल सीवीपी अपन एक बार रिवाइज कर लेते हैं, उसके बाद वी विल डिस्कस, राइट? क्वेश्चन नंबर 30 मिला फ्रेंड्स, manufacture four products, the unit cost, selling price and the bottleneck resources, details per unit is given below. Selling price है अपने पास, material है, labor, variable overhead, fixed overhead. Bottleneck, it means this is a limiting factor, key factor, bracket में लिख दो, key factor. One unit of product, W is required 10 minutes, X is 10 minutes, Y is 15 minutes and Z is 15 minutes. Assuming labor is a unit variable cost, if the products are ranked according to their contribution, the most profitable product is first W, B, X, C, Y and D, Z. आपको प्रूव करना है ये आंसर। अपना क्या था, कौन सा है, फिक्स कॉस्ट इज टोटली द रिलेवेंट इज व्हाट, ओनली वेरिएबल कॉस्ट। ओके, तो अपन क्या करते हैं, स्टेटमेंट शोइंग कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट, पर मिनट, यहाँ पे मिनट है ना, पर मिनट रैंक फॉर प्रोडक्शन बना सकते हैं। यस और नो, स्टेटमेंट शोइंग, ये चारों सम एग्जाम में पूछे हुए हैं। हाँ फ्रेंड्स, प्लीज, स्टेटमेंट शोइंग कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट, पर आर एंड रैंक फॉर प्रोडक्शन, डब्ल्यू एक्स वाई जेड, सेलिंग प्राइस पर यूनिट 56, 67, 89, 96, मटेरियल पर यूनिट 22, 31, 38, 46, 15, लेबर पर यूनिट फ्रेंड्स 15, 20, 18, 24, वेरिएबल ओवरहेड पर यूनिट 12, 15, 18 एंड 15, कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट 7, 1, 15 and 11. All right friends, divided by minutes per unit, then 15, 15 and 15, 10, contribution per minute 0.7,
0.10, 1, 0.7, 7. Rank for production A, B, C and D. It means friends, their answer is not correct, our answer is correct, alright. This is your answer number A, okay. First rank is for Y, second rank is for Z. बी पार्ट में क्या है फ्रेंड्स, एज्यूमिंग दैट द लेबर यूनिट इज ए वेरिएबल कॉस्ट, इफ द बजटेड यूनिट सेल्स आर इन द रेशियो ऑफ डब्ल्यू टू एक्स थ्री वाई थ्री एंड जेड फोर एंड द मंथली फिक्स कॉस्ट आर बजटेड टू बी रुपीज 15,000, द नंबर ऑफ यूनिट्स ऑफ डब्ल्यू दैट वुड बी सोल्ड एट ए बजटेड ब्रेक इवन पॉइंट इज दिस दिस दिस. याद है हम लोग क्या निकालते थे इसमें, एवरेज कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट. रिमेंबर, इट मीन्स कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट मल्टीप्लाई बाई द यूनिट्स रिक्वायर्ड, you will get the total contribution, that divided by the units you will get the average contribution and fixed cost divided by average contribution, okay. So nikalo jana B part, yaad aa raha hai na friends, average contribution per unit W X Y Z. Contribution per unit is 7, 1, 15 and 11 divided by, sorry, multiply by contribution of 7, 1, 15, 11 into two, three, three, four. It means total contribution 14, 3, 45, 44. Average contribution per unit 14 plus 3 plus 45 plus 44 divided by 2 plus 3 plus 3 plus 4. Yaad aa raha hai na friends? Aayega. एट पॉइंट एट थ्री. फिर क्या करते थे हम लोग, 8.33 और 83? 83. ओके. बीपी हाउ मच इज द फिक्स कॉस्ट, 15,000 डिवाइडेड बाई 8.83 कम्स टू 1698.75. This should divide in the ratio of W X Y Z 2:3:3:4 283. Answer is yes. This is nearest to आंसर डी ना, वही चाहिए ना अपने को.
nice. Eat fast today. Thanks, huh, Nikita. A lot of students are getting benefits. All right, EG. Now, friends, if the company is adopted throughput accounting or throughout accounting, मैंने आपको बताया था, this is an accounting terms which is used by a modern accounting. वो लोग क्या बोलते हैं? See, हम लोग कैसे देते rank for production? We take selling price minus all the variable cost, जो भी contribution बचेगा, that पे we give the rank, normally divided by the resource available. अब ये resource में ये लोग क्या बोलते हैं? नहीं था, which one is the critical resource? The most critical resource. अभी labor है, labor तो आपके पास available है. सही है सुनो. जो most जो critical resource है, that is only material. तो ये लोग क्या बोलते हैं? For the purpose, whenever you are using throughput accounting, या throughout accounting या theory of constraint, you take contribution per unit equal to selling price minus material cost. That is only for the purpose of rank for production, not for the purpose of profit. So yes or no? ये accountant क्या बोलते हैं कि the most critical जो resource है वो क्या है आपका? Material. अब अपने को या तो सम में आपको देके रखेगा कि सेलिंग प्राइस माइनस मटेरियल कॉस्ट इक्वल टू कंट्रीब्यूशन, तो अपने को पता चल जाएगा दिस कंपनी इज फॉलोइंग द थ्रूपुट अकाउंटिंग, थ्रूआउट अकाउंटिंग या थ्योरी ऑफ कंस्ट्रेंट. या फिर वो अपने को बोलेगा कि यू यूज थ्रूपुट अकाउंटिंग, थ्रूआउट अकाउंटिंग या थ्योरी ऑफ कंस्ट्रेंट. ओके, तो आप जरा लिखो, एज पर थ्रूपुट अकाउंटिंग, एज पर थ्रूपुट अकाउंटिंग कॉमा थ्रूआउट अकाउंटिंग कॉमा थ्योरी ऑफ कंस्टेंट, थ्योरी ऑफ कंस्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट इक्वल टू कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट इक्वल टू सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस माइनस ओनली मटेरियल कॉस्ट. सेलिंग प्राइस माइनस ओनली मटेरियल कॉस्ट एंड द सेम इज ओनली एप्लीकेबल, एंड द सेम इज ओनली एप्लीकेबल फॉर द पर्पज ऑफ, फॉर द पर्पज ऑफ rank for production. So please analyze that only, huh? Same is only applicable, right? इससे अपने को profit नहीं मिलेगा, इससे अपने को क्या मिलेगा? Only, हाँ. तो ये four sum है friends, ये चारों sum exam में पूछे हुए हैं, and कोई भी कराता नहीं है. Line to line अगर आप module पढ़ोगे तो ही आपको ये समझ में आएंगे. Okay? तो आप जरा देखिए क्या पूछा आपने से. If the company adopted throughput accounting and the products were ranked according to the product return per minute, the highest rank of the product will be this, this, this. So, अपन क्या करेंगे? Statement showing. Step number one. Answer number C. Statement showing contribution per unit, per minute, and rank for production as per throughput accounting comma throughout accounting
कोई भी वर्ड यूज करेंगे तो सेम रहेगा. हाँ फ्रेंड्स, और थ्योरी ऑफ कंस्टेंट, राइट. W X Y Z, selling price per unit 56, 67, 89, 96. Less variable price, only material cost 22, 31, 38 and 46. Contribution per unit equal to 34, 56 and 50. Ten, fifteen and fifteen. 3.4, 3.6, 3.4, 3.4. Rank for production A, B, B and C. मैंने बोला ना, ये लोग अकाउंटेंट लोग क्या सोचते हैं, मोस्ट क्रिटिकल रिसोर्स क्या है अपने पास. हाउ वी विल, बिकॉज दिस इज द आउटसाइडर हू सप्लाइंग ना. लेबर तो अपने पास रहेगा ना, कोई भी कंपनी के पास लेबर खुद का रहेगा, वेरिएबल ओवरहेड खुद का रहेगा. मोस्ट क्रिटिकल रिसोर्स क्या है? अभी तयाल इंस्टीट्यूट है, आपका बैच चल रहा है, इसमें मोस्ट क्रिटिकल रिसोर्स क्या है? रूम है या मेटेरियल है या टीचर है? हैंग था. आ जाए इधर जरा, एक लेक्चर ले ले. मोस्ट क्रिटिकल रिसोर्स क्या है? टीचर. बोला मेरे को तो बुखार आ गया तो क्या, या उसको दो पैसे कहीं ज्यादा मिला तो वो छोड़ के गया, अपना खोल लेगा करके, वो बच्चों का नहीं सोचेगा कि बच्चों का क्या होगा करके. मोस्ट क्रिटिकल रिसोर्स. तो ये लोग क्या सोचते हैं मॉडर्न अकाउंटेंट, कि मोस्ट जो क्रिटिकल रिसोर्स है, एक्चुअली क्या रहता है, आप लोगों को प्रैक्टिकल एक्सपोजर नहीं है,